and soared. 10 plus students from grade up scored under top 10 in GATE 2021. Let's take a look at them. जैसे सही प्रेप के साथ इनकी लाइफ सेट हो गई, आपकी भी वैसी हो सकती है। अवेल लाइव क्लासेस एंड डेली स्टडी प्लान्स, एक्सपर्ट फैकल्टी, बेस्ट स्टडी मटेरियल फ्रॉम ग्रेड अप टुडे एंड गेट अ स्टेप क्लोजर टू अचीविंग योर ड्रीम्स। क्योंकि ग्रेड अप के साथ सही प्रेप है तो लाइफ सेट है। Yes, guys. So, am I audible and visible to all of you? Can we start the session now? Yes. So, guys, today we are going to see. Yes, fine. Yes, good evening, Govind. Yes, Jeevan. Yes, Piyush. Good evening. From Namaste, dear Jeevan. I'm fine. Madhu, good evening. Srikant. Yes, fine. Govind, good evening. I'm fine, dear. Kashish, good evening. Okay. Voice now is it clear? Now voice is clear. Yes, Kunal, good evening. So guys, we are starting this session, and as I already told you, in this session I will be telling you about the weightage of different subjects, the good textbook, as well as I will be announcing the series for us. Guys, हम लोग एक आरंभ सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं गेट 2022 और 2023 के लिए. In this, a number of subjects will be parallelly going on the Mechanical Marvels channel only. Like I will be going with theory of machines and engineering mechanics for all of you guys. And the series will be going from basics to advanced level. मतलब हम zero से hero तक की journey को पूरा करेंगे. We'll be going from बोलते ना first से अर्श तक का सफर. तो सफर की शुरुआत हम करने जा रहे हैं. तो guys, कोई भी journey शुरू करने से पहले हमें जान लेना चाहिए कि journey में कौन सी चीजें सबसे ज्यादा important होने वाली है. We shall know what are the most important things of the journey. So here, as it is a preparation journey, तो आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि पिछले सालों में which subjects have been asked for more number of marks, so that we can give weightage to that. And there are some subjects which are coming for less weightage, but my dear, they are important in respect that some subjects are depending on that. Like production is depending on strength of material. Production is important, but for that sawmill is required. Similarly, theory of machine and strength of material are depending on engineering mechanics. The very basic subject. So guys, you must know, definitely weightage may be less, but it is going to be very very important subject. So as I said, importance भी अलग अलग तरीके की हो सकती है. कुछ में marks ज्यादा होंगे, कुछ में हो सकता है आपको benefit ज्यादा मिले. Okay, we need to take care of all. Yes, Mulkraj, now voice is clear or not? Now voice is clear. Good evening, CSK. Please tell me, voice is still low. Shall we start it? For now, voice is okay. Yes. Okay, fine, Bharat. Okay guys, so now we are starting the session for you. So guys, this is a small detail about myself. I have 10 plus years of experience, and after that I will be telling you that I have also experience for the research and review paper. So aap mere naam search karenge to aapko bahut sare research and review papers bhi mil jayenge. Even uske related maine ek session I have also taken where I have given some wonderful project areas to the student, project ideas to the student. These are my areas of expertise, guys. And from paper 1, I take basics of project management and material science. Otherwise, from technical, it will be SOM, TOM, MT, industrial, engineering mechanics, I have not written. That is counted in strength of material in general. It is nahi likha hai. Okay. So guys, now we are going for the exam pattern. As you know, we are going for GATE 2022. Yes. For 2023. Kyunki 21 already ho chuka hai. 2022 और 2023 के काम की बात हम करने जा रहे हैं गाइस यहाँ पर. तो मैं आपके सामने रखूंगा कि पैटर्न क्या होता है, कितने मार्क्स की आती है चीजें, कौन कौन से टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है. सिद्धार्थ, आज मैकेनिक्स का ड्यूरेशन नहीं का. ओके डियर, वी विल इंक्रीज इट, डोंट वरी. पीयूष गुप्ता, हेलो, गुड इवनिंग. ओके फाइन. ओके मुल्कराज, आई विल ट्राई टू से समथिंग लाउडली. आई फील देयर आर सम इश्यूज इन द माइक्स इन दैट केस, इफ दैट यू आर फीलिंग. ओके,
So guys, in GATE exam pattern, when we are talking about, as you know, aptitude is coming for 15%. Here you know that English and verbal, you can say verbal and numerical aptitude आता है, तो इसमें जो numerical वाला part होता है, तो आप aptitude generally बोलते हो. That is coming for 11 marks. So इसके अंदर जो English होती है, वो 4 number की आती है. English is coming for 4 marks. Engineering mathematics 13 से 15 number का आता है, 13 to 15 marks. आपको पता है. और subject wise की अगर हम बात करें, तो that is coming to be for 70 to 72. तो टेक्निकल पेपर 70 से 72 मार्क्स का आता है. एंड माय डियर, इसके अंदर अगर हम देखें क्वेश्चंस की बात, तो इस वाले पार्ट के अंदर 25 क्वेश्चन आर ऑफ 1 मार्क, 30 क्वेश्चन आर ऑफ 2 मार्क्स, और यहां की अगर हम बात करें तो 5 क्वेश्चन 1 नंबर में, 5 क्वेश्चन 2 नंबर में. तो माय डियर, यहां पर जो 2 मार्क्स क्वेश्चन होते हैं, उनका वेटेज अच्छा खासा है, 60 मार्क्स, मतलब टोटल पेपर का 60% यही है. तो इसीलिए ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, और जो स्टूडेंट इसमें अच्छा स्कोर करते हैं, वही सिंगल और डबल डिजिट रैंक लेकर उभरते हैं माय डियर. तो लोग यहां पर काम नहीं कर पाते, दे आर गोइंग टू ऑब्वियसली सफर इन द रिजल्ट. तो माय डियर, अगर आपको रिजल्ट लाना है, तो ये पार्ट सबसे इंपॉर्टेंट है. कहीं पर स्टूडेंट गलतियां बनाते हैं, गलतियां करते हैं, और वो गलतियां उनको सिंगल से डबल, डबल से ट्रिपल, और ट्रिपल से फोर डिजिट रैंक तक कब ले जाती है उनको पता ही नहीं लगता. यस शिल्पा देव, गुड इवनिंग. यस मधुवंशी, definitely dear, we will be going for that. Asif, good evening. Okay guys, hope now I am properly audible and visible to all of you. And guys, when we are talking about this part, as I said, it's बहुत important हो जाता है. अब अगर हम types of question की भी बात करेंगे, तो types of question में MCQ तो हमेशा से आते रहे, आपको पता ही है. अब MSQ और NAT, ये NAT भी आए हुए काफी समय हो चुका है, और NAT का weightage आजकल सबसे ज्यादा रहता है. MSQ अभी लास्ट ईयर इंक्लूड हुए, और अभी किसी को नहीं पता MSQ किस हिसाब से कितने नंबर में आने वाले हैं. लास्ट ईयर जब MSQ को आना था, तो बहुत ज्यादा नहीं आए, इसलिए इसको लेकर के अनसर्टेनिटी सी बनी हुई है. बट ये बात है कि जब MSQ से क्वेश्चन आएंगे, तो दे विल बी सम ग्रेट क्वेश्चंस. ओके, दे विल बी रियली वेरी ग्रेट क्वेश्चंस. ओके, डोंट वरी भारत, आई विल बी टेकिंग केयर ऑफ दैट, डोंट वरी. गुड इवनिंग निखिल, आशीष, गुड इवनिंग प्रवीण. Engineering mechanics will be starting soon. Definitely, I am announcing for that as well. So, guys, when we are talking about the syllabus, first part, which is engineering mathematics, 13 to 15 marks, is सबसे ज़्यादा important part है. और इसमें आप matrix पढ़ते हो, जो आपने plus two में पढ़ा है, calculus का भी major part वही है जो आप plus two में पढ़ चुके हो. इसके अलावा जो differential equation वाला part आप पढ़ते हो, ये भी majority वही है जो आपने plus two में पढ़ा है. वेक्टर कैलकुलस में भी मेजरली ग्रीन्स थ्योरम, स्टोक थ्योरम, गॉस थ्योरम वही सब है. तो गाइस, मेजॉरिटी ऑफ द सिलेबस जो मैथमेटिक्स का है, वो वही है जो आपने प्लस टू तक पढ़ा, उसमें कुछ अलग नहीं है. बहुत थोड़ा सा पार्ट अलग है, जनरली लोगों को डाउट रहता है इसमें. वेरी फ्यू टॉपिक्स आर देयर व्हिच आर न्यू. ओके, तो मेजॉरिटी टास्क, मेजॉरिटी टॉपिक्स वही है जो आप प्लस टू तक पढ़ के आए हो. ओके गाइस, यस. सो गाइस, क्विकली लाइक एंड शेयर दिस सेशन. Yes, engineering mechanics we are going to start, but today is the generic session. जहाँ पे मैं आपको syllabus और weightage से रूबरू करा रहा हूँ. इसके बाद next topic is going to be complex variable. इसमें आप analytical function, Cauchy-Riemann equation, Cauchy's integral theorem, residue theorem, and Taylor and Lorentz series के बारे में पढ़ते हो. Then we are going to probability. My dear, probability भी आप plus two में पढ़ चुके हो. Majority part वही है. अगर मैं कुछ distributions को हटा दूँ, तो distributions पहले important नहीं थे, आजकल आने लगे हैं. ये इकलौता पार्ट है जो इस मैथमेटिक्स को इंजीनियरिंग बना रहा है, क्योंकि यही एक टॉपिक है जो आप प्लस टू तक नहीं पढ़ते हो, बट इंजीनियरिंग में पढ़ते हो, न्यूमेरिकल मेथड. और इसमें से भी बहुत लिमिटेड सा पार्ट जनरली सिम्पसन रूल वगैरह से पूछा जाता है. आई होप यू गाइस आर गेटिंग इट प्रॉपरली. अब मैं आ रहा हूँ उस डिजाइन वाले पार्ट पर, जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग की जान भी है. इट इज गोइंग टू बी द हार्ट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग. इवन मैकेनिकल इंजीनियरिंग को डिफाइन ही हम करते हैं इंजीनियरिंग ऑफ मैकेनिक्स. इंजीनियरिंग ऑफ मैकेनिक्स को मैकेनिकल इंजीनियरिंग कहते हैं. तो जब इंजीनियरिंग ऑफ मैकेनिक्स ही मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, तो गाइस दिस पार्ट इज गोइंग टू बी रियली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो माय डियर, मैकेनिक्स के तीन पार्ट होते हैं, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, स्ट्रेंथ ऑफ मटीरियल और फ्लूइड मैकेनिक्स. इन तीन पार्ट में से अगर हम बात करें, तो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स इज द मोस्ट बेसिक पार्ट. और माय डियर, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स पहले बहुत ही छोटा सा सिलेबस हुआ करता था. 2021 के लिए इसमें बहुत सारे एडिशन हुए हैं. तो फॉर दिस सिलेबस आई वुड लाइक टू टेल यू कि एक तो रोलिंग फ्रिक्शन, बेल्ट पुली, इस पर ब्रेक्स, क्लचेस, स्क्रू जैक, वेजेस, वेजेस व्हीकल्स एटसेट्रा. और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, तो लैग्रांज इक्वेशन,
जो मैंने रेड लाइन से अंडरलाइन की, ये सारा नया सिलेबस है जो कि पहले नहीं था इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का पार्ट, अभी हुआ है। और क्योंकि सिलेबस बड़ा है तो इस बात के पूरे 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 चांस है कि वेटेज भी बढ़ेगा। पहले इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का वेटेज जनरली कम रहता था, पर अब इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का वेटेज भी बढ़ेगा क्योंकि ऑलरेडी एज आई सेड दैट कि सिलेबस बढ़ चुका है, काफी चीजें इंप्रूव हुई है। यस गोविंद बोल रहे हैं सर ऑन द ऐप और यूट्यूब, डियर हम यूट्यूब पर ही बात कर रहे हैं। ओके यस, तो डियर सभी सब्जेक्ट्स के लिए आरंभ सीरीज शुरू हुई है और ये कोई एक मंथ की सीरीज नहीं है, आपके एग्जाम तक चलती रहेगी। उसमें सभी सब्जेक्ट्स को कवर करेंगे बारी बारी से। ओके, डिफरेंट फैकल्टीज विल बी टेकिंग डिफरेंट सब्जेक्ट। लाइक आरंभ सीरीज में अगर मैं बात करूं, आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद थ्योरी ऑफ मशीन एंड इंजीनियरिंग मैकेनिक्स। सिमिलरली थर्मोडायनेमिक्स इज बीन स्टार्टेड बाय विकास सर एंड प्रोडक्शन हैव ऑलरेडी बीन, इट इज गोइंग टू बी स्टार्टेड फ्रॉम टुमारो और आफ्टर 3rd और 4th जून फ्रॉम ओंकार ओटारी सर, सो ही विल बी टेकिंग मेटल कटिंग पार्ट। सभी टॉपिक्स होने हैं, अलग अलग फैकल्टीज अलग अलग टॉपिक्स लेंगे इस आरंभ सीरीज में। तो कुल मिला के आपको पूरा दिन डिफरेंट सब्जेक्ट्स की डिफरेंट क्लासेस मिलने वाली है, तो आप एंजॉय करिए और पूरा इसको अच्छे से पढ़िए। और हम इसको बिल्कुल जीरो से हाई तक लेके जाएंगे, ऐसा नहीं है कि कोई एक टॉपिक पढ़ा दिया सिर्फ, वी विल बी गोइंग फ्रॉम वेरी बेसिक टिल वेरी हाई लेवल। ओके, आपको इस तरह का कंटेंट कहीं भी नहीं मिलेगा, दैट आई कैन गारंटी यू गाइस। और मैं जो हिंदी में बोल रहा हूँ उसको माइंड मत करिए क्योंकि ये चैनल हिंदी के लिए ही डेडिकेटेड है। That's why I am speaking in Hindi in this channel. Okay? Yes, yes, and yes, dear, please, आप अपने नाम से ही आए। And one more thing I would like to tell you guys, kindly like and share the session with your friends as well. So guys, engineering mechanics एक basic topic है, theory of machine और strength of material में भी इसकी जरूरत पड़ेगी और fluid mechanics में भी। तो हम इससे जो start करने वाले हैं, that we are going to start from Friday. आज ट्यूसडे है तो हम फ्राइडे को इंजीनियरिंग मैकेनिक्स स्टार्ट करेंगे। फ्रॉम फ्राइडे 10 एएम विल बी द टाइम फॉर दैट। और हम डेली 45 मिनट से 1 आवर तक का स्टडी करने वाले हैं। 45 मिनट्स टू 1 आवर, ओके, 45 मिनट्स टू 1 आवर, ओके। एंड गाइस आई विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम द वेरी बेसिक टॉपिक दैट इज नथिंग बट एफबीडी एंड इक्विलिब्रियम। और मैं बिल्कुल वेक्टर से शुरू करूंगा, ऐसा नहीं है कि अगर कोई हेडिंग इसमें है नहीं उससे क्वेश्चन आता तो उसका जिक्र नहीं होगा, नहीं, I will be starting from the very basic। पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसका 60% सिलेबस वही है जो आपने प्लस वन क्लास में पढ़ा है। और मैं जानता हूँ ये मेजोरिटी लोगों का वीक पार्ट है और इसमें आप सभी क्वेश्चन बनाने में सक्षम नहीं है। तो आई कैन गारंटी यू कि आफ्टर अटेंडिंग माई क्लासेज हेयर आप कैपेबल हो जाओगे, ना केवल मैकेनिकल सिविल के बल्कि एक्सी के भी क्वेश्चन। और कैपेबल क्या हो जाओगे, मैं क्लास में कराऊंगा, आई विल बी डूइंग द क्वेश्चन ऑफ एक्सी इन द क्लासेज, डोंट वरी गाइस। तो बहुत बेहतरीन सीरीज होने वाली है ये, आपको रोज आकर के इसको अटेंड करना है। तो इस सीरीज का नाम है आरंभ सीरीज एंड गाइस वी आर गोइंग टू स्टार्ट इट। फ्राइडे को मैं स्टार्ट करूंगा 10 से एम 10 बजे मॉर्निंग में टाइम रहेगा। आई विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम इक्विलिब्रियम द वेरी फर्स्ट टॉपिक और उसमें हम थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल सब कुछ कवर करेंगे। प्रीवियस ईयर से लेकर के खतरनाक से खतरनाक क्वेश्चन एवरीथिंग विल बी कवर्ड इन अ वे आप किसी भी लेवल पे मैकेनिक्स का क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे और उसका बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा। जब आप थ्योरी ऑफ मशीन और सॉम पढ़ोगे तो उसमें आपको इसका बेनिफिट भी देखने को मिलेगा कि आफ्टर नोइंग द मैकेनिक्स सॉम टॉम और एफएम कितना आसान हो जाता है आपके लिए। ओके, तो इस चीज का बेनिफिट आपको मिलने वाला है। यस गाइस, कोई भी डाउट अगर आप लिख रहे हैं तो आई विल बी आंसरिंग इट, डोंट वरी। ओके, कुणाल द नेम ऑफ द सीरीज इज आरंभ सीरीज। रिंकेश, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का टाइम 10 बजे सुबह करेंगे, बिल्कुल ठीक है, हम पीडीएफ भी शेयर करेंगे, इवन मैं आपसे नोट्स भी शेयर करूंगा। भारत, डोंट वरी, इस बारे में भी मैं आपको मैसेज करूंगा फॉर दैट। ऑन दिस चैनल वी आर गोइंग फॉर हिंदी एंड ऑन मेन चैनल वी विल बी गोइंग फॉर इंग्लिश। ओके, तो दूसरे चैनल के लिए भी सीरीज मैं जल्दी ही लेके आ रहा हूँ, डोंट वरी भारत। तो डोंट वरी, आई एम कमिंग ऑन ओल्ड चैनल एज वेल इन इंग्लिश। दिस चैनल इज डेडिकेटेड फॉर हिंदी सो वी नीड टू कवर बाइलिंगुअली, बट फॉर इंग्लिश I will be coming separately on YouTube channel, okay? Madhu sir, as you said, take your classes at afternoon, morning, क्या रहेगी college classes? The problem is in Tamil Nadu, they skip. Okay, no issue dear, you can attend. I will be going through very basic. Okay, Jeevan, okay, we will discuss. 10 से पहले खाने नहीं, 10 से पहले start नहीं करेंगे, don't worry, okay. मशीन डिजाइन, ओके डियर श्रीकांत, अभी तो मैकेनिक्स के लिए प्लान किया है, फिर मशीन डिजाइन के लिए भी करेंगे। ओके, वी आर टॉकिंग अबाउट स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के सिलेबस की अगर हम बात करें माय डियर, तो हियर
We are going to have stress strain, plastic constant, Poisson ratio, Mohr circle for plane stress strain, thin cylinder, SFD, BMD. ये सोम वन और सोम टू प्रॉपरली पूरी कवर हो गई है जो आपने कॉलेज में पढ़ा है. इसमें शीयर सेंटर इस बार नया ऐड हुआ टॉपिक है. इससे पहले टेस्टिंग ऑफ मशीन्स ऑलरेडी ऐड हो चुका है 2016 के अंदर. ओके गाइस, नाउ आई एम कमिंग विद द थ्योरी ऑफ मशीन. ओके गाइस, सो राइट नाउ वी हैव डिसाइडेड द टाइम टू बी 10 AM. गाइस विल बी फीलिंग डिफिकल्टी लेटर ऑन, वी मे गो फॉर अ चेंज, बट ऑन फ्राइडे आई विल बी स्टार्टिंग ऑन 10 AM. इफ मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स विल वांट अ चेंज, go for a change of time in the later stages. But for the Friday, we have planned it at 10 AM. Okay? Yes? Bharat, this Arambh series is in Mechanical Marvels. For English channel, we will be going with different series name. Okay? Uske liye bhi aayega. For that, we will be having different series name. Then, my dear, third subject is Theory of Machines and Vibration. Inko generally, hum saath mein hi padhte hain. Thoda application bhi hai, dono ka hi dusre ke saath. तो गाइस यहाँ पर हम मैकेनिज्म का एनालिसिस पढ़ते हैं. जो भी आप प्रोडक्शन में मशीन देखते हो उन सब के एनालिसिस, इसके साथ ही आप कैम्स, गियर, गियर ट्रेन, फ्लाईव्हील, गवर्नर, बैलेंसिंग और इसके साथ ही गायरोस्कोप. भाई ये थ्योरी ऑफ मशीन्स की अगर हम बात करें तो 2016 से पहले ये सारी चीजें सिलेबस में नहीं थी. लाइक अगर मैं बात करूं गायरोस्कोप, बैलेंसिंग, गवर्नर्स, ये सारे टॉपिक्स बाद में ऐड हुए. कैम्स, दीज ऑल वर नॉट द पार्ट ऑफ सिलेबस. They were added after that. Vibration syllabus was this only from 2004 only. So single degree of freedom is kya aage aapko nahi padhna hai, no need to go after that. Machine design syllabus have not been changed anything after 2016. So my dear, this is the same syllabus we will be going for. Static loading, dynamic loading, theory of failure, fatigue strength, ascent diagram, principle of designing the machine element like reverted, bolted and welded joint. So guys, once we complete engineering mechanics and theory of machines, then I'll be coming with machine design also. Don't worry about that, guys. Don't worry. Yes, guys. So I feel some other questions are coming. Kunal sir, in Aram series, all the subject of would be covered in a yes dear. Sab kuch sequential hoga. Aso do sir is mahine to MD, HMD, ye sab kuch hoga. Inme se kaun sa sab padhu? आशुतोष, आप कोई भी दो सब्जेक्ट ले लो जो आपको लगता है आपके लिए ज्यादा जरूरी है. गोकुल राज सर, यू कैन यस, गोकुल राज ये फ्री ही है. गोकुल राज ये इंजीनियरिंग मैकेनिक्स की सीरीज फ्री है, आप इसको अटेंड कर सकते हो. इट इज गोइंग टू बी फ्री ओनली. और डरम सीरीज टू सब्जेक्ट वुड बी टेकन सर. आपको ना दो से तीन सब्जेक्ट साथ साथ चलेंगे, है ना. जैसे मैं आपको यहाँ पर इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का टॉम साथ में पढ़ा रहा हूँ, साथ में प्रोडक्शन भी चल रहा होगा और थर्मो भी चल रहा होगा. तो दो से तीन सब्जेक्ट एक साथ चलेंगे इस चैनल के ऊपर. ओके, आईटी बिल्कुल. वो शिवम जो एनालिसिस की बात है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, शायद आपको इस चीज का आइडिया कम है कि ये जो आईआईटीज आप बोलते हो, आईआईटी कानपुर, आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी बॉम्बे, ये सिर्फ ऑर्गेनाइजिंग बॉडीज होती है. दे आर जस्ट ऑर्गेनाइजिंग बॉडी. मतलब फॉर्म निकालने से लेकर नोटिफिकेशन देने से लेकर एग्जाम कंडक्ट कराकर रिजल्ट देने तक का काम इनका होता है. बट इसका मतलब ये नहीं है कि पेपर आईटी खड़गपुर सेट करेगा. पेपर के लिए प्रॉपर एक फैकल्टी पैनल सिलेक्ट किया जाता है जो कि डिफरेंट डिफरेंट आईआईटीज और आईएससी से होते हैं, एंड दे टुगेदर मेक द क्वेश्चंस फॉर द एग्जामिनेशन, एंड देन इट इज गोइंग टू शो, गोइंग टू गिव इन द शफल्ड मैनर बाय द कंप्यूटर व्हेन यू आर गोइंग फॉर अ सीबीटी. तो ऐसा नहीं है कि कोई एक आईआईटी बैठ करके आपका पेपर सेट कर रहा है. गलतफहमी है, और इस गलतफहमी से जितना बाहर आ जाए उतना अच्छा रहेगा आपके लिए. सिर्फ एक कंडक्टिंग बॉडी होती है, मैनेज करने वाली बॉडी. ऐसा नहीं है कि आईटी खड़गपुर तो आईटी खड़गपुर पेपर बना रहा होता है. सो दैट अ कंप्लीट पैनल इज सिलेक्टेड फ्रॉम ऑल द गुड कॉलेजेस, ऑल द गुड फैकल्टीज, फैकल्टी हेड, एचओडीज ऑफ द डिपार्टमेंट्स, दे आर टुगेदर कॉल्ड फॉर द पेपर एंड ऑल. ओके, ऐसा नहीं कि कोई एक आईआईटी पेपर बनाएगी. इट इज नॉट लाइक दैट. दे आर जस्ट ऑर्गेनाइजिंग बॉडी. ओके, होप आप समझ गए इस बात को. ठीक है, ये बहुत ही एक मिथ सा फैला हुआ है स्टूडेंट्स के बीच में. भारत, डोंट गेट डिसअपॉइंटेड, वी विल बी टॉकिंग अबाउट इंग्लिश एज वेल, एंड इट इज जस्ट वी आर स्टार्टिंग ऑन मार्वल्स नाउ, देन वी विल बी कमिंग एट ऑन ऑल चैनल आल्सो आफ्टर नेक्स्ट वीक. ओके, वी विल बी कमिंग फॉर दैट. ओके, यस. ओके शिवम, समझ गए क्या कहना था मैंने, कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग वीक की जो बात कर रहे हो आप. हाई टीज में भी सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग वीक की बात कर रहे हो आप.
तो फ्लूइड मैकेनिक्स एंड थर्मल साइंसेस। सो माय डियर, इसके बाद ये थर्ड पार्ट शुरू हो जाता है जिसमें आप थर्मो फ्लूइड सेक्शंस को पढ़ते हो। तो इसके अंदर फ्लूइड मैकेनिक्स हम पढ़ते हैं जिसमें आप ऑलरेडी फ्लूइड काइनेमेटिक्स, फ्लूइड डायनामिक्स, फ्लूइड स्टैटिक्स, बाउंड्री लेयर थ्योरी, इसके अलावा ये कुछ नए टॉपिक्स भी ऐड हुए हैं लाइक बेसिक्स ऑफ कंप्रेसिबल फ्लूइड, ये पहले नहीं था अभी ऐड हुआ है। देन हीट ट्रीटमेंट, माय डियर आप ऑलरेडी जानते हो चार टॉपिक्स, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन और हीट एक्सचेंजर। अभी मैं आपको वेटेज भी दिखाऊंगा कि किस तरीके के वेटेज गेट में जनरली रहते हैं। आफ्टर दैट माय डियर द सब्जेक्ट इज बेसिक थर्मोडायनामिक्स। यहां पर आप थर्मोडायनामिक्स में जीरोथ लॉ, फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ, एंट्रोपी, अवेलेबिलिटी एनालिसिस, प्रॉपर्टी ऑफ प्योर सब्स्टांसेस, थर्मोडायनामिक रिलेशन, ये सब देखते हो। और इसी सब्जेक्ट का जो एप्लीकेशन है वो पावर प्लांट में आ जाता है, वाइस इंजन में आ जाता है और वो आरएसी में आ जाता है। बट माय डियर यहां पर जो आप एप्लीकेशन पढ़ रहे हो वो बहुत ही लिमिटेड सा पार्ट है, इसको आपको पूरा नहीं पढ़ना होता, बहुत ही लिमिटेड सा पार्ट गेट में आता है। इंजीनियरिंग सर्विसेज के अंदर इसका सिलेबस बहुत बड़ा है, गेट में बहुत छोटा। आप इसी से अंदाजा लगा दो कि गेट डिजाइन, थर्मल और प्रोडक्शन को 33% में रखता है, जबकि इंजीनियरिंग सर्विसेज थर्मल को 50 और रेस्ट 50 में डिजाइन और प्रोडक्शन दोनों को रख देता है। इस कारण से माय डियर जो थर्मल का वेटेज है पावर प्लांट, आरएसी, आईसी इंजन या इंजीनियरिंग सर्विसेज में गेट से कहीं ज्यादा होता है। गेट में तीनों मिलाकर 5 नंबर के आते हैं और इंजीनियरिंग सर्विसेज में अकेला पावर प्लांट, अकेला अगर आप बोले आरएसी, आईसी इंजन, इनकी वेटेजेस बड़े बड़े सब्जेक्ट से ज्यादा होती है। पावर प्लांट, फ्लूइड मैकेनिक्स की वेटेज काफी ज्यादा होती है। विष्णु, अगर आप गेट 2023 में है तो अगर आप स्टार्टिंग में 2 से 3 घंटे से भी शुरू करेंगे इट इज गोइंग टू बी वेरी गुड फॉर यू। ओके, इससे ज्यादा की स्टार्टिंग में जरूरत नहीं है, धीरे धीरे से बढ़े, एक साथ नहीं बढ़े, धीरे धीरे जाएंगे तो अच्छा रहेगा, स्टेप बाय स्टेप जाएंगे तो अच्छा रहेगा, मोटिवेशन बना रहेगा। एक ही दिन 8-10 घंटे पढ़ लेंगे फिर उसके बाद कुछ दिनों बाद डीमोटिवेशन हो जाएगा, इससे बेहतर है 2 से 3 घंटे से शुरुआत कीजिए और धीरे धीरे उस टाइम को ग्रेजुअली बढ़ाइए। ग्रेजुअली बढ़ाते हैं तो शॉक नहीं लगता, इम्पैक्ट नहीं लगता। ओके, सो ग्रेजुअली बढ़ाइए। देन माय डियर फोर्थ पार्ट इज मटेरियल मैन्युफैक्चरिंग एंड इंडस्ट्रियल। इसके अंदर माय डियर ये जो मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रियल की बात करें तो इंडस्ट्रियल जनरली 6 से 8 नंबर का आता है, मैन्युफैक्चरिंग में मटीरियल साइंस भी कवर होता है। तो इंजीनियरिंग मटीरियल की अगर हम बात करें इसका जो सिलेबस है वो बहुत ही छोटा सा था, पहले फेज डायग्राम नहीं थे, अभी 2016 में ऐड हुए फेज डायग्राम। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये भी इंजीनियरिंग सर्विसेज से बहुत लिमिटेड सिलेबस है, आई विल से ओनली 20% ऑफ बीएससी सिलेबस। उसके बाद कास्टिंग, फॉर्मिंग और वेल्डिंग, इसका सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है जैसा कि आप बीएससी और गेट में पढ़ते हो। उसके बाद मशीनिंग और मेटल कटिंग, कास्टिंग और वेल्डिंग मिला करके आता है 5 नंबर का, मेटल फॉर्मिंग अलोन कम्स फॉर 4 मार्क्स, मेटल कटिंग इज कमिंग नियरली फॉर 7-8 मार्क्स। इसमें नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग मेथड भी काउंट हो गए, इकोनॉमी ऑफ मशीनिंग भी काउंट हो गई, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का ज्योमेट्री भी आ गया, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल भी आ गया, एवरीथिंग इज कवर्ड इन दैट। ओके, यस यस शिवम भाई, मटेरियल साइंस के बाद आप इंटरव्यू बहुत इजीली क्रैक कर जाओगे। ओके आशुतोष सर, आई एम ऑल्सो प्रिपेयरिंग फॉर गेट 23। हियर यू शैल स्टार्ट फॉर द बेसिक सब्जेक्ट्स ओनली सर, व्हेन यू आर गोइंग टू टेक न्यू बैच फॉर सोम इन ग्रेड अप सुपर। In grade up super already SOM is going on, but now the SOM will be coming after August only. In the batch number 7, you see the schedule of batch number 7. Now in batch number 7, the SOM will come. Okay. Then we are going for metrology and inspection guys. And this topic se bhi ek 2 number ka question aata hai. Since isme basically limits, fits and tolerances yahi important part hai. But baki part bhi aaj kal pucha jane laga hai. पहले इस पर से कुछ नहीं आता था और ये CMM 2021 में फर्स्ट टाइम ऐड हुआ है, पहले ये सिलेबस का पार्ट नहीं था। इस तरह कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग में भी एक चीज ऐड हुई है, दैट इज एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। तो नए टॉपिक से क्वेश्चन आने के भरपूर चांस है क्योंकि 2021 में ये ऐड हुआ है। इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का सिलेबस मोर और लेस सेम है, बस एक ही टॉपिक ऐड हुआ है, दैट इज लीन मैन्युफैक्चरिंग। बाकी सिलेबस आप देख पा रहे हो, फोरकास्टिंग, एग्रीगेट प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल, उसके बाद इन्वेंटरी, फेंसिंग, असेंबली लाइन बैलेंसिंग, वर्क स्टडी, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स और इसके अलावा क्यूइंग थ्योरी, दिस इज द कंप्लीट सिलेबस ऑफ इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग। इसके अलावा प्रोडक्ट प्लांट लेआउट वगैरह भी आता है तो उसको भी आपको देखना है। फाइन, सो डियर डोंट वरी, नाउ आई एम शोइंग यू द वेटेज ऑल्सो। ओके, तो सबसे पहले बेस्ट बुक्स की बात कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पर ग्रेड अप सुपर सब्सक्राइब करके पढ़ रहे हो तो आपको कोई जरूरत नहीं पड़ेगी बुक लेने की,
क्योंकि एवरीथिंग विल बी कवरिंग इन द क्लासेस. तो माय डियर, अदरवाइज अगर आप सेल्फ स्टडी के लिए जा रहे हो या आपको कुछ टॉपिक्स देखने के लिए बुक्स पढ़नी भी है तो स्टैंडर्ड बुक्स पढ़िए ताकि आपको गलत चीज ना सीखे. तो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के लिए एम महाजन को आप फॉलो कर सकते हो. एम महाजन के अलावा आप बॉफाइन सरीन को भी फॉलो कर सकते हो. मैं कुछ अच्छी बुक्स के नाम आपको दे रहा हूँ, ओके, यू कैन फॉलो देम. इसके अलावा जब हम आर ए सी पे आते हैं तो सी पी अरोड़ा आप फॉलो कर सकते हो, इट इज गोइंग टू बी अ गुड वन. थर्मोडायनेमिक्स के लिए, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए सेंजल इज बेस्ट वन. क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए पी के नाग इज गुड वन. फॉर पावर प्लांट एज गेट सिलेबस इज वेरी लेस, सो पी के नाग इज ओके. फॉर गुड अंडरस्टैंडिंग यू कैन फॉलो वकील एज, दैट इज ऑल्सो ए गुड बुक. मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी माई डियर, फॉर कास्टिंग वेल्डिंग एंड फॉर्मिंग पी एन राव इज गुड. माई डियर, फॉर मेटल कटिंग पार्ट यू शैल रेफर अमिताभ घोष, ओके. एंड आफ्टर दैट फॉर मेट्रोलॉजी एंड इंस्पेक्शन यू कैन फॉलो डॉक्टर सुरेश सिंह. And my dear, for strength of material, R.C. Hibbler is the best one. You can also go for Timoshenko and B.C. Pulamia as well. For material science, none other than William Kanister is enough. For fluid mechanics and HMT, you can go for Central as well. For HMT, you can go for R.C. Sachdeva also. For Tom, either S.S. Ratan or Dr. Amitabh Ghosh are going to be the best one. Okay? So my dear, topic-wise, achhi-achhi books I have told you. Production, if you have a single book, then you can read from Jiyan. एक फॉरेन ऑथर बुक है, इट इज सेड टू बी द बाइबल ऑफ प्रोडक्शन. एंड माय डियर, आफ्टर दैट एज आई सेड, फॉर एचएमटी संजय और आरसी सचदेवा, बोथ आर गोइंग टू बी द गुड वंस. एंड माय डियर, फॉर आईसी इंजन यू कैन गो फॉर शर्मा माथुर और वी गणेशन, बोथ आर हैविंग ऑलमोस्ट सिमिलर कॉन्सेप्ट्स. एंड देन फॉर मशीन डिजाइन यू कैन गो फॉर बीबी भंडारी, और देयर इज अ कंबाइंड बुक फॉर टॉम एंड एम, दैट इज नॉर्टन. यू कैन फॉलो नॉर्टन एज वेल, really a good one. For engineering mechanics, if you are following my classes, you need not to go for any book. Still, if you want, A.K. Tyal is a good Indian author textbook. You can follow that, guys. Okay? Yes, bilkul bilkul Shivam, bilkul sahi kaha aapne, Shobha. Okay, fine. Okay, guys, so let us move further. अब हम weightage की बात कर रहे हैं, तो gate 2019 का मैं आपको दिखा रहा हूँ, 2020 का भी दिखाऊंगा. So if you see this, ये आप weightage देख सकते हो. You can see, अगर आप मार्क्स की बात करते हो तो इसमें कोई दो राय नहीं है. जो सबसे हाईएस्ट वेटेज होता है वो प्रोडक्शन का ही होता है, क्योंकि 14 मार्क्स, नो डाउट. पर इसमें आपको पढ़ना भी बहुत कुछ होता है. अगर आप बात करें मैन्युफैक्चरिंग, तो इसमें आपको पढ़ना भी बहुत कुछ है. वेटेज तो है, पढ़ना भी बहुत कुछ है. कास्टिंग, वेल्डिंग, मेटल फॉर्मिंग, मेटल कटिंग, मेट्रोलॉजी इंस्पेक्शन, सिर्फ टॉपिक्स पढ़ने होते हैं. और सातवां मटीरियल साइंस, सात टॉपिक में अगर ये वेटेज है तो आप पर टॉपिक का एवरेज देखोगे तो उतना नहीं बनता है, तो 2-3 नंबर पर टॉपिक है. उसमें आपको कम से कम मोर देन 100 आवर्स पढ़ना पड़ता है मैन्युफैक्चरिंग को ढंग से कंप्लीट करने के. उसके बाद जो दूसरा वेटेज टॉपिक वाली अगर हम बात करें, वो है स्ट्रेंथ ऑफ मटीरियल और थ्योरी ऑफ मशीन. ये अप्रोक्सीमेटली 9-10 नंबर के आते हैं. कभी कभी ये 9-12 हो जाता है, कभी कभी ये 10-8 भी हो जाता है, ठीक. और ये 14-17 तक जाता है. अगर हम बात करते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स की, तो ये 4-7 मार्क्स आता है. मैं आपको रेंज बता रहा हूँ. अगर हम थर्मोडायनेमिक्स से एप्लीकेशन की बात करें तो 11-13 नंबर तक का ये भी आता है. पर इसमें सब कुछ आ गया, आरएसी, आईसी इंजन, सब कुछ. इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग 6-8 नंबर तक जाता है. हीट ट्रांसफर भी 6-8 नंबर तक जाता है. मशीन डिजाइन 4-7 आता है, ठीक. इसके बाद बात करें इंजीनियरिंग मैकेनिक्स 4-8 मार्क्स तक आ सकता है. बहुत ही वेरिएबल वेटेज है इसका, क्योंकि कभी कभी जब सोम से कम आएगा तो मैकेनिक से ज्यादा आएगा, सोम से ज्यादा आएगा तो मैकेनिक से कम. ओके, दिस इज समथिंग आई वुड लाइक टू टेल यू. एंड यस गाइस, आफ्टर दैट कृष्ण कुमार सर के आइटम बिल्कुल सब पढ़ाएंगे भैया, डोंट वरी अबाउट दैट. ओके, यस. तो गाइस, दीज आर द टेक्स्ट बुक व्हिच आई हैव टोल्ड यू एट द वेटेजेस. अब आप देख सकते हो ये 2020 का एनालिसिस है. 2020 में अगर आप देखो तो 6-1 नंबर के क्वेश्चन, 4-2 नंबर के, 14 मार्क्स की मैथ्स आई. इंजीनियरिंग मैकेनिक्स केम फॉर 5 मार्क्स एंड द लेवल वाज डिफिकल्ट. इसी पर काम करना है हमको, कि मैकेनिक्स के क्वेश्चन स्टूडेंट से हिलते नहीं है. तो की अगर हम बात करें तो यहाँ पर वेटेज कम रहा था इस बार एक सेट के अंदर, तो कभी कभी ऐसा हो जाता है. थ्योरी ऑफ मशीन 4+4 8 नंबर, कभी कभी वेटेज ऊपर नीचे होते हैं. मशीन डिजाइन 1+4 5 नंबर, यहाँ पर एफएम अच्छी खासी आ गई 6-2 8 नंबर की. फिर आप हीट ट्रांसफर की बात करेंगे तो हीट ट्रांसफर इज कमिंग फॉर 4 मार्क्स हियर. तो कभी कभी वेटेज अप एंड डाउन हो जाते हैं, गाइस दैट्स व्हाट आई वांटेड टू से. तो अब जो मेजर बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको आप ध्यान से सुनिएगा.
तो वी आर गोइंग टू स्टार्ट एन आरंभ सीरीज, और ये जो आरंभ सीरीज है दिस इज टोटली डेडिकेटेड टू गेट 2020 एंड 2023। तो अपनी प्रिपरेशन जर्नी हमारे साथ यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। और अब जैसा कि जानते हो सबसे बेसिक सब्जेक्ट जो होता है डिजाइन पार्ट का वो होता है इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, द वेरी बेसिक सब्जेक्ट फ्रॉम डिजाइन इज इंजीनियरिंग मैकेनिक्स। तो वी विल बी स्टार्टिंग दिस सब्जेक्ट फ्रॉम फ्राइडे एंड दैट विल बी फ्रॉम 10 AM। यस, और उसके बाद अगर मुझे लगेगा कि काफी स्टूडेंट्स हैं जिनको टाइम का इश्यू है, अगर जरूरत होती है तो हम इस टाइम को आफ्टरनून में शिफ्ट कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, दैट वी विल सी बेस्ड ऑन द रिस्पांस ऑफ द स्टूडेंट। और उसके लिए आप आएंगे तो पता लग जाएगा मुझे। एंड माय डियर, इसके अलावा अगर हम बात करें इंजीनियरिंग मैकेनिक्स 10 AM पे, इसके अलावा इस सीरीज के अंदर ऑलरेडी थर्मो भी चल रहा है, मतलब स्टार्ट होने वाला है कल से। और इसके अलावा इसके अंदर मेटल कटिंग में प्रोडक्शन भी स्टार्ट होने वाला है। तो गाइस पैरेलली आपके सब्जेक्ट हो रहे हैं, और आई विल बी फर्स्ट स्टार्टिंग फ्रॉम इंजीनियरिंग मैकेनिक्स फ्रॉम फ्राइडे, एंड देन उसके बाद हम टॉम भी शुरू करेंगे, और टॉम जो है वो हम मंडे और मार्च शुरू करेंगे। तो उसका जो पूरा शेड्यूल होगा वो मैं आपको फ्राइडे को दिखा दूंगा। बाय दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद। तो आज मुझे आपको वेटेज बताना था, किस तरीके से हम करने वाले वो भी बता रहा हूँ। हम पहले कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे क्लास के अंदर, आई विल बी टेलिंग यू द कॉन्सेप्ट्स ऑफ द टॉपिक्स, और कॉन्सेप्चुअल डिस्कशन होने के बाद After that conceptual discussion will be over, then we will be going for previous year's question, and previous year's question will be from all the branches, mechanical, civil and electrical. And after that we will go for some good conventional question, क्योंकि अब engineering mechanics, engineering services का भी part है, पहले नहीं था। तो आपको basic से high तक, gate से engineering services तक, objective से conventional तक, सब कुछ कराया जाएगा। I will be starting from the very basic topic that is vectors. जनरली लोगों को लगता है कि vectors तो लिखा नहीं है सिलेबस में, पर क्वेश्चन आते हैं तो बिना vectors के हम शुरू कर भी नहीं सकते। So I will be starting from vectors, तो बहुत basic से जाऊंगा मैं, ये मानते हुए कि आप सब कुछ भूल चुके हो प्लस वन का, क्योंकि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का सिलेबस 60% वही है जो आपने प्लस वन में पढ़ा है, और लेवल भी आप बोल सकते हो कि HC वर्मा का जो लोअर लेवल है वहां तक गेट पूछता है, जनरल लोअर से मीडियम लेवल तक। तो इसका मतलब हमें बहुत हाई लेवल की जरूरत नहीं है, पर हम जाएंगे तो हाई लेवल जाने के बाद आपसे ऐसे क्वेश्चन हो जाएंगे, क्योंकि हाई लेवल का मतलब मुश्किल नहीं है बट कॉन्सेप्चुअल। कॉन्सेप्ट अगर आपके क्लियर है तो चीजें मुश्किल नहीं लगती है, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो चीजें मुश्किल। ओके, तो आप आइएगा, डिफरेंस फील करिएगा कि कैसे पढ़ाई जाती है मैकेनिक्स, कैसे हम डील कर रहे हैं, आपको खुद समझ में आ जाएगा व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द टू, एंड यू आर रियली गोइंग टू एंजॉय द सब्जेक्ट, दैट आई कैन गारंटी यू। एंड After this vectors, we will be going for equilibrium, here on trusses, friction, centroid CG, then kinematics, kinetics, then we will study rotation wala part, then collision, okay? And all these things that add here, wedges, rolling friction, one thing will cover in full detail, and we will do in-depth analysis. Is it fine, guys? So, no dear, I don't have that. I'm having different mobile. Yes. Sir, fluid mechanics कल से start है, वो आरंभ series का नहीं है. Here आरंभ series is on mechanical marvels. वो app पर नहीं है. Okay? क्या सासुदोष सर thermo आरंभ series में कौन पढ़ाएंगे? Here वो आप देख लीजिएगा, कल जब शुरू होगा शायद विकास सर देने वाले हैं. Okay? तो वो आपको पता लग जाएगा, उसकी आप चिंता मत करिए. तो guys किसी को और कोई question पूछना हो तो पूछे. And yes, मैं आपको पहले ही बता दूं कि whatever the things are going to be on mechanical marvels, they will be bilingual, क्योंकि ये channel ही dedicated है bilingual के लिए, क्योंकि we already have a channel where we teach everything in English. So on that old channel also, I will be coming with different subjects time to time. So don't worry about that. Okay? So we will be having the sessions over that also. Even we will plan something which is related to this series. And guys, इसके अलावा जो लोग भी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जो सब्जेक्ट सुन के हो चुके हैं, उसके लिए भी हमारे पास एक बहुत ही बेहतरीन प्लान है। जैसे मैंने आपसे कहा कि HPCL के लिए जो 2021 का दे रहे हैं या जो 2022 के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो 2nd से 12th June में 11 बजे मॉर्निंग में सीरीज स्टार्ट हो रही है। वी आर गोइंग टू कवर सोम टॉम MD एंड वाइब्रेशन। इसमें पढ़ाया नहीं जाएगा, ये CT बेस्ड है, कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन।
क्विज होगी, पहले आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे, क्वेश्चन का आंसर आप करोगे, फिर मैं उसका कॉन्सेप्ट बताऊंगा एंड गाइस इन दैट वे वी विल बी लर्निंग द थिंग्स। तो कुछ नए क्वेश्चन आपको सीखने को मिलेंगे, जैसे कुछ लोगों ने सोम पढ़ लिया तो वो इसके क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, टॉम पढ़ लिया वो टॉम के अटेम्प्ट कर सकते हैं, लाइक वाइज यू कैन गेट द बेनिफिट ऑफ ओके। इसके अलावा गाइस जैसा कि आपको पता है सिविल वर्सेस मैकेनिकल बोर्ड 2 शुरू हो रहा है कल से, एंड गाइस आज ऑलरेडी एक सेशन हो चुका है, कल मैं आने वाला हूं आपके लिए सिंपल रेसिडेंट स्ट्रेन के क्वेश्चन लेकर के 2 जून को कल 12 बजे ओके। रिमाइंडर, इस सिविल वर्सेस मैकेनिकल वॉर का पट्टा क्या है, इसमें सिविल और मैकेनिकल दोनों जगह के स्टूडेंट्स आएंगे, अटेंड करेंगे इस सेशन को, और इस सेशन को अटेंड करने के बाद व्हेन वी विल बी हैविंग दिस वॉर, व्हेन जब हम क्वेश्चंस वगैरह को करेंगे, तो गाइस ऐसे स्टूडेंट जो इस पूरी सीरीज में अच्छा परफॉर्म करेंगे ऐसे 2 स्टूडेंट्स को प्राइज मिलेगा। तो इसके लिए आपको हर सेशन को अटेंड करना है, और जो भी क्यूमुलेटिव 2 स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनका सारे सेशन में मिला के ओवरऑल हाईएस्ट स्कोर होगा उनको प्राइजेस दिए जाएंगे। और दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि ऐसा भी होगा आप में से कोई स्टूडेंट अगर किसी कारण से किसी एक सेशन को मिस कर देता है, पूरी सीरीज अटेंड नहीं कर पाता, तो इन दैट केस स्ट्राइक रेट बेस, मतलब ऐसे 2 स्टूडेंट जिन्होंने 70% क्लासेस अटेंड करी होगी और उस 70% के अंदर जिनका स्ट्राइक रेट हाईएस्ट होगा, मतलब पर वीडियो या पर लेक्चर मार्क्स हाईएस्ट होंगे, ऐसे 2 स्टूडेंट को भी प्राइज मिलेगा एंड विद इन अ वीक और 10 डेज यू विल बी गेटिंग द प्राइज ओके। तो दिस इज गोइंग टू बी अबाउट सिविल वर्सेस मैकेनिकल वॉर, कल का टॉपिक सिंपल रेसिडेंट स्टेन है, बाकी भी पूरा आपके सामने है ओके। प्रकाश सर तो हमें इंजीनियरिंग मैकेनिक्स के लिए अपार्ट वाईटी वाला क्लास से नोट्स बना सकते हैं, क्लियर, मैं आपसे नोट्स शेयर भी करूंगा उसकी, आप बिल्कुल चिंता मत करिए, भारत डेफिनेटली पॉसिबिलिटी इज देयर एंड डोंट वरी, यू कैन टॉक टू मी रिलेटेड टू दैट, आई विल बी टेलिंग यू ओके, सो डोंट वरी अबाउट दैट, बिल्कुल पॉसिबिलिटी है ओके। यस बिल्कुल इंजीनियरिंग मैकेनिक्स पूरा होगा प्रकाश, एंड आपको नोट्स भी मैं शेयर कर दूंगा, डोंट वरी, आपको मैं पीडीएफ भी शेयर करूंगा, इवन हम प्रैक्टिस सेशन भी देखेंगे। आज नहीं हुआ सौरभ, आज हुआ था 12 बजे भाई सौरभ, आज भी हुआ था लेक्चर, आप देख सकते हो ऐप पे अवेलेबल है, टुडे आल्सो सेशन वाज देयर, टुडे वाज जेनेरिक सेशन, आज हमने रूल्स बताए थे बस, कल से शुरू होगा सिंपल सेशन ट्रेन से, तैयारी के साथ आइएगा और नाक मत कटाना, मैकेनिकल वर्सेस सिविल सीरीज है, आई वॉन्ट आप अच्छा स्कोर करें वहां पर ओके गाइस। तो मेजरली मुझे ये आपसे डिस्कस करना था, तो इस सेशन में हमने बस ये देखना था हम कैसे आगे बढ़ने वाले, तो गाइस हम थ्योरी भी देखेंगे, न्यूमेरिकल भी देखेंगे, और इवन जब ये कंप्लीट होगा तो एट द एंड हम ऐप पर एक टेस्ट भी ऑर्गेनाइज कराएंगे ओके, तो आप उसके लिए भी रेडी रहिएगा, और हो सकता है वो टेस्ट में अर्न वैल्यू लर्न के अंतर्गत कर दूं, तो आपको अच्छा स्कोर करने पर कैश प्राइजेस भी मिलेंगे, अपार्ट फ्रॉम द एप्रिसिएशन विल बी गेटिंग दिस काइंड ऑफ एप्रिसिएशन, तो दोनों फायदे आपको मिलेंगे ओके। तो विन विन सिचुएशन में आप हो, बट उसके लिए आपको रोज आना पड़ेगा ठीक। तो गाइस दिस इज द फैकल्टी टीम फॉर मैकेनिकल, और जैसा कि आप जानते हैं और वाईटी मैं भी अभी एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ मैकेनिक्स के ऊपर और टॉम पर, फिर ओंकार सर मेटल कटिंग के ऊपर कर ही रहे हैं ओके, और आपको और भी सीरीज मिलने वाली है, थर्मोडायनामिक्स के लिए भी स्टार्ट हो रही है, विकास सर विल बी टेकिंग, और अभी आपको और सीरीज सोनू सर भी शायद थर्मो पे स्टार्ट करेंगे, तो आपको मल्टीपल एडवांटेज भी हो सकते हैं ओके। तो गाइस ये टॉप 10 रैंकर्स हैं गेट 2021 से ओके, दीज आर द रैंकर्स फ्रॉम गेट 2021 जिन्होंने ग्रेड अप यूज किया, और दे आर अंडर टॉप 10, और आप इसमें से देख सकते हो वत्सल एंड मुनीश, दे आर फ्रॉम मैकेनिकल, एंड देन आई विल टेल यू दैट वंस यू आर गोइंग फॉर ग्रेड अप सुपर सब्सक्रिप्शन, एक बार आप ग्रेड अप सुपर सब्सक्रिप्शन ले लेते हो उसमें आपको स्ट्रक्चर्ड लाइव कोर्स मिलते हैं इंजीनियरिंग सॉरी एससी के लिए, गेट के लिए, पीएसयूज के लिए, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, और इन सभी के लिए टेस्ट सीरीज आपको ग्रीन कार्ड भी मिलती है ओके। आप इस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हो किसी भी एडमिशन रिलेटेड क्वेरी के लिए, एंड गाइस आफ्टर दिस आई विल से जस्ट डाउनलोड ग्रेड अप ऐप, फॉलो मी देयर बाय पुटिंग माय नेम एंड यू विल गेट ऑल द नोटिफिकेशन एंड स्टार्ट योर जर्नी विद अस, बी अ पार्ट ऑफ ग्रेड अप एंड मेक योर सही प्रेप एंड will be getting a life set, सही prep है the life set है, grade up के साथ सही prep करिए और पूरा फायदा उठाइए। तो guys और कोई question कोई पूछना चाहता तो please पूछिए, and जो लोग हिंदी में नहीं है confident don't worry, either I will make it bilingual in such a way that you will be able to understand, or we will be having a separate series for, okay? So guys any question please ask.
ओके सौरभ, यू कैन जस्ट रिफ्रेश इट। हाँ मैकेनिकल मार्बल पर ही होगा कृष्णा, डोंट वरी अबाउट दैट। यस इज इट फाइन गाइस फॉर एवरीबॉडी? यस गोविंद, यस इट इज फ्रॉम 24th ऑफ जून इट विल बी स्टार्टिंग। सो गाइस बिफोर लिविंग काइंडली लाइक एंड शेयर द सेशन विद योर फ्रेंड्स एज वेल सो दैट दे कैन ऑल्सो बी बेनिफिटेड फ्रॉम दिस। ओके फाइन, ओके गाइस, सो आई फील हियर वी शैल लीव। सो गुड बाय गाइस फॉर दिस सेशन, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग, गुड बाय।